एग्जैक्टली एट 10 AM। इस लॉकडाउन में आज मेरा बॉयफ्रेंड मेरे लिए चॉकलेट लेकर आने वाला था, पर जैसे ही वो घर से बाहर सड़क पर निकला, पुलिस वाले ने उसे बहुत मारा और वापस घर भेज दिया, तो वो आया ही नहीं। मुझे घर से बाहर जाना है, मुझे पानी पूरी खाना है, मुझे कोई बाहर जाने दो। मुझे पानी पूरी खाना है। लॉकडाउन 15 अप्रैल से 3 मई कर दिया। क्या हुआ था देवसेना? कई बार मना करने के बावजूद ये मुझसे 1 मीटर की दूरी नहीं बना रहा था और मुझे अपने हाथों से छूकर मुझे वायरस देने की कोशिश कर रहा था, तो मैंने इसकी उंगलियां काट दी। गलत किया देवसेना। जानबूझकर वायरस फैलाने वालों का उंगलियां नहीं काटते, काटते हैं उसका गला। अरे रोते नहीं यार, देख आज मेरी बीबी मुर्गी बनाने वाली है, उसका एक टांग न तेरे को दे दूंगा। अरे ज्यादा चाहिए? चल दोनों टांग दे दूंगा। अरे तो क्या चाहिए? तेरी बीवी। मेरी बीबी। Any questions? यस सर। Yes. वो बाहर लॉकडाउन में पुलिस वाला डंडा लेके खड़ा हो, तो फिर भी कुछ लोगों को मार खाने के लिए बाहर निकलना जरूरी है क्या? लॉकडाउन में परेशान हो? हाँ। अनुष्का सारा काम तुझसे करवाती है? हाँ। झाड़ू बर्तन करके थक चुका है? अरे हाँ भाई हाँ। तो इतना परेशान क्यों है? ये लो जहर और टपका दो उसको, मतलब इसे खाते ही वो टपक जाएगी। अरे हाँ भाई हाँ। कहा था ना मैंने कहा था ना मुझे यहाँ से ले चलो, मैंने कहा था ना। पर सिमरन, इस लॉकडाउन में मैं तुम्हें कैसे लेकर चलूं? बाहर सड़क पर पुलिस वाला डंडा लेकर खड़ा है और ट्रेन भी नहीं चल रही है। फिलहाल बाबूजी के साथ घर पर ही रहो और सुरक्षित रहो सिमरन।